हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। दोस्तों, आज मैं आपको एक इरिटेटिंग बीमारी जो कि खांसी है उसके बारे में बताऊंगी। खांसी ज़्यादातर ठंड लगने पर या फिर कुछ चिकनाई वाला खाना खाकर उसके तुरंत बाद पानी पीने से होती है और ये धीरे धीरे बढ़ती जाती है। आजकल हम कहीं भी जाते हैं तो हमने एक आदत बना रखी है कि हम कहीं भी खाना खाएं, शादी में जाएं या कुछ मीठा खाएं तो हम तुरंत बाद उसके पानी पी लेते हैं, जो कि सबसे गलत होता है। इससे हमारे गले पे असर पड़ता है, इन्फेक्शन होता है और वो धीरे धीरे खांसी का रूप ले लेता है। दोस्तों, खांसी को दूर करने के कुछ घरेलू उपाय हैं जिनको अपना कर हम खांसी से राहत पा सकते हैं। तो उनमें टिप नंबर 1 है, काली मिर्च को पीसकर घी में भूनकर खाने से सूखी खांसी में राहत मिलती है। टिप नंबर 2, 1 कप में 2 या 3 लहसुन की कलियों को उबालें। जब पानी हल्का ठंडा हो जाए तब इसमें शहद मिलाकर पीने से सूखी खांसी में जल्द आराम मिलता है। टिप नंबर 3, 1 कच्चा अमरूद लें, उसे धीमी धीमी आंच पर भून लें। जब वह थोड़ा खाने लायक हो जाए तो उसे खाएं, इससे सूखी खांसी में आपको आराम मिलेगा। टिप नंबर 4, तुलसी के पत्तों को पीसकर उनका रस निकाल लें, फिर उस रस में थोड़ा सा अदरक और शहद मिलाकर लें। इससे आपको जल्दी आराम मिलेगा और ये आप सोने से पहले भी कर सकते हैं और एक बार दिन में भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें बताइएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए।